सो गाइस इस टाइम हो रहे हैं 11:30। मैं ना अभी भाजी अबाउट 2 घंटे पहला कहा सीगा कि मैनू ऑर्डर कर दो कुछ। हाँ मैं तुहानू फोन ते कहा सी ना, तो ये ना हुण ऑर्डर कर रही है पिज़्ज़ा। तो इस टाइम टाइम कितना हो रहा मैडम दस्यो, 11:30 हो रहा है इस टाइम। तो हुण ऑर्डर कर रहे, तो हुण मम्मा नू मैं अंदर बुलाया, मैं आ जाऊँ। तो मम्मा ने तो खाना नहीं, मम्मा नू उदा ही बुलाया अंदर। तो मम्मा नू बुला के लिया, अभी भाई नू डांट पै गई, तो बिच ही मैनू पै गई, कहिंदे इस कुड़ी ने इन्ना दुखी किया होया है ना। मेरे लिए ऑर्डर आ चुका है पिज़्ज़ा। सो इस टाइम हो रहे 12 बज रहे हैं। सो मेरा पेट हो चुका है फुल, तो हूँ जो इतने ना बॉक्स वगैरह पे है ना वो ऑर्डर के, वो हूँ चक के ना मैं लुकाने पैने हैं या टोटली बाहर ही सुटने पैने हैं, क्योंकि अगर पापा ने देख ले तो फिर इस घर में साड़ी कोई जगह नहीं रह जानी। तो इस करके आप हूँ मैं इतों साफ खलारा जोड़ा पिया वो चक दूंगी, फिर मैं उस तो बाद अंदर जाके सो जूंगी। तो 12 बज चुके इस टाइम। ਸਾਡਾ ਇੰਨਾ ਬਿਜ਼ੀ ਨਿਕਲਿਆ, ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਨਿਕਲਿਆ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੱਪੜੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਰਾਤੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਸੋ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤੀ। ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੰਮੀ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਕੇ, ਬੈੱਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਇੰਨਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਇੰਨਾ ਰਿਕਾਰਡ ਤੋੜ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਓ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ? ਅੱਛਾ, ਹਾਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਰਾਤੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲੇਟ ਆਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਥੱਕ ਜਾਣ 'ਤੇ ਨੀਂਦ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦੀ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਰੈਡੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਕਾਲਜ ਜਾਣ ਲਈ, ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਟਾਈਮ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਖਾਊਂਗੀ ਮੈਕਰੋਨੀ, ਮੰਮਾ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਮੈਕਰੋਨੀ, ਅਤੇ ਟਿਫਨ 'ਚ ਵੀ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸ਼ਿਮਲਾ ਮਿਰਚ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਮੇਰੀ ਫੇਵਰੇਟ ਦੋਨੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਅਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਂ ਖਾਊਂ ਮੈਕਰੋਨੀ, ਅਤੇ ਦੇਖੂੰਗੀ ਸੁਣੂੰਗੀ ਗਾਣੇ ਹੌਲੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਰਸ ਭਾਜੀ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਆ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਰੀਲ ਵੀ ਸ਼ੂਟ ਕਰਵਾਉਂਗੀ, ਐਂਡ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰਾ ਕਲਾ ਉਤਸਵ ਦਾ ਫੰਕਸ਼ਨ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵੀ ਕਰੂੰਗੀ। ਸੁਕ੍ਰਿਤੀ ਆ ਗਈ ਆ, ਇਹਦੀ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਹਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕਾਲਜ ਪਹੁੰਚੀ ਹਾਂ, ਮੈਮ ਨੇ ਅਲਾਉ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਦੀ ਆਈ ਹੋਈ ਹਾਂ। ਹਰਗੁਣ ਚਲੇਗੀ ਆਪਣਾ ਪੇਪਰ ਦੇਣ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਾਊਂਗੀ ਸਰ ਕੋਲ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਆਏ। ਸੋ ਗਾਇਜ਼ ਮੈਂ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਰੂਮ 'ਚ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆਪਣੀ ਮਾਈਕ 'ਚ ਰਿਹਰਸਲ ਕਰਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਸਰ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀਗੀ ਮੈਂ। ਸੋ ਹੁਣੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਇੱਧਰ ਨਾਲ ਦੇ ਰੂਮ ਸਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ, ਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਧਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈ ਐਂਡ ਹੋਪਸ ਹੋ ਕਿ ਵਧੀਆ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸਵੇਰ ਦੀ। ਹਰਗੁਣ ਗਈ ਹੋਈ ਆ ਆਪਣਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਦੇਣ, ਉਹਦਾ ਅੱਜ ਅਕਾਊਂਟਸ ਦਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਸੁਕ੍ਰਿਤੀ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਆਪਣੀ ਉੱਧਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਵੋਕਲ ਦੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਲ 'ਚ ਸੀਗੇ ਉੱਧਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਟ ਸਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਖਾਣਾ ਹੈ ਖਾ ਲਿਓ। ਅਤੇ ਖਾਧੇ ਬਗੈਰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਰਹੀ ਆ। ਮੈਂ ਸਰ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਟੀ ਖਾਊਂਗੀ। ਅਤੇ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀ ਯਾਰ, ਕਿੱਥੇ ਹੋਊਗਾ, ਆਡੀਟੋਰੀਅਮ ਦੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਜੇ ਨਾ ਮਿਲਦਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੰਮਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਣਾ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਗੇਟ ਆ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਅੰਦਰ ਨਾ ਵੜੀ। ਖੂਬ ਸਾਰਾ ਰੋਲਦਾ ਪਿਆ ਆ ਮੇਰਾ ਹੀ ਨਿੱਕੂ ਜਿਹਾ, ਆ ਜਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ, ਹਾਏ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਫਾਈਨਲੀ ਮੇਰਾ ਸਾਥੀ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਸਾਥੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਸਾਥੀ, ਬੈਗ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਰੋਟੀ ਖਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਕ੍ਰਿਤੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਮੈਂ 2 ਵਾਰੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ 2 ਵਾਰ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸਵੇਰ ਦੀ। ਸੋ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸਵੇਰ ਦੀ ਤਾਂ 3 ਵਾਰੀ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਵੈਸੇ ਹਜੇ 2 ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਾਂ ਰੋਟੀ ਹੀ ਖਾਵਾਂਗੇ, ਅਗਰ ਭੁੱਖ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਤੱਪੜ ਰੁਲੇ ਪਏ, ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਤਿਆਰੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ। ਸੋ ਗਾਇਜ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਮੇਰਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮੇਰਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ, ਘਰ ਵਿੱਚ
डांट पैनी होंगी है जिदन भी मेरा कोई फंक्शन हो घर च कोई फंक्शन होना विह भी हो तो पहले यू नो पंजाबी फैमिलीज जी होंगे इन्होंने भूचाल आ जाता है तो मेरे कभी कुछ नहीं लगता कभी कुछ पिया सामने ही हों बस दिखना नहीं वो चीज़ देखनी नहीं हैगी भी पई है गवाचे मैं नहीं इन्ना गवा यार मैनू है नहीं कोई मेरा कॉम्पीटिशन इन्ना मैनू नहीं हैगी हेडेक जिनी ये लै रहे हैं तैयार होना पैना पहला तो मेरी शक्ल सैट होंगे ही ना घंटा लग जाता सवेरे उठ के जिदा मेरी शक्ल होंगी टका के होया गंदा हो दैन उस तो बाद फिर मैं रेडी होने भी टाइम लगना आ रोटी खाद टाइम लगना आ जड़ी बेचारी हरगुणा उन्हें ब्यास तो आना हों नहीं आप खाई दी थोड़ी आप हवा पानी तो चली दा सो मैं हूँ सर तो मैंने हूँ कॉल आई सर कहते कि तुम सीधा उ पहुंचो जिते फंक्शन होना आ तो मैं हूँ सीधा उत्थे पहुंचूंगी मेरा कॉम्पीटिशन जरा के एम बी कॉलेज होना हूँ अपनी तैयारी करके हटी सी तो कॉलेज तो आगे ना मैं सुती रही चार तो लैके छे सत्त बजे तक सुती रही साढ़े छे तक तो हूँ मैं नींद नहीं आ रही हैगी सारे जने मेरे दुआले लगे सो जा पापा मम्मा नू बोली जा रहे तू कुड़ी नू सवांदी नहीं हैगी कल सवेरे उहदा कॉम्पीटिशन ना सवांदे ही नहीं हैगी मम्मा कहिंदे मैनू मोटे नू आके सवाना आ सो जा मैनू नींद नहीं आ रही गाइस मैं सो जाऊंगी जदों हजे मैं नहाना आ यू नो हजे टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं सो मैं हूँ नहा रही हूँ क्योंकि कॉलेज तक मैं नहाए नहीं उदो मतलब इधर पा के बैठी हुई हूँ मैंने अपना ही नहीं पता लग रहा उदो उन्होंने कमरे च खलारा पाया सी फिर मैं कपड़े पा के देख लग पी फिर मैं पा के घूमती रही इधर उधर लूश लूश एक होर गल दसनी सी कि मैं हूँ ही अपनी रीसेंटली न्यू वीडियो जी है न्यू रील जी है इंस्टा अपलोड करके हटी है तो तुम जरूर जाके देखियो एंड लाइक कमेंट शेयर जरूर करो तो जिन्होंने मैंने अजे तक इंस्टा फॉलो नहीं किया जल्दी जल्दी करो मैं अपने हर ब्लॉग के नीचे डिस्क्रिप्शन के अपने पिछले ब्लॉग का एंड अपनी इंस्टा आई डी का लिंक मैनशन करती होंगी हाँ जरूर ओपन करके देख गाइज मैं हूँ शावर लैके आई सी तो कॉलेज तो आके मैं हूँ जाके शावर लिया तो इस टाइम टाइम कि हो रहा है कि टाइम हो रहा है हाँ 10:30 हो गए साढ़े 10 तो भी उपर ही है टाइम 11 बजन वाले है सो मैं है ना नहाने तो बाद अपने मुँह से बेसन लाया क्योंकि मैं की कर लिया मेरे यहाँ पिंपल होया मैं इनू छिल लिया तो हूँ मैं डर है कि इतने है ना निशान ना पै जाए दाग पै जाता है तो मैं हूँ ही अपने ना बेसन वगैरह लगा के हटी से पूरे मुँह से ही लगा लिया तो हूँ ही मैं फेस वॉश करके हटी हाँ अपना तो मम्मा कहते कि इतने तू मुल्तानी मिट्टी लगा के सारी रात तक सो जा तो मैं भी हूँ इदा ही करूँगी तो रब करे इदा निशान ना पवे कि हाँ थोड़ी जी लगाऊंगी मैं हाथ भी नहीं लगा रही सो गाइज मैं कुछ हो जाए ना तो आई डोंट बॉदर बट मेरी स्किन कुछ हो जाए तो मैं कुछ होने लग पैंता है क्योंकि जी चीज़ रब ने दी है एड्स वाय ख्याल रखती हाँ मैं अपनी स्किन का तो बहुत ख्याल रखती हाँ तो पानी मैं घट किया हो ना घट पीती हाँ पानी सो तो एड्स वाय मैं लगता ज़्यादा मेरे पिंपल्स हो रहे हैं तो पानी भी हूँ मैं रेगूलर पीना स्टार्ट करती हूँ तो बाकी कल का ब्लॉग जो काफ़ी स्पैशल होने वाला है तो तुम जरूर देखियो कल का ब्लॉग देखना बिल्कुल ना भुल्यो कल मैं उत्थे दी सारी परफॉर्मेंसेस तुहाडे नाल शेयर करूँगी तो मैं आही मन के जा रही हूँ कि मेरा प्राइज़ नहीं आना तो मैं अपना बेस्ट दे के आना दैट्स इट तो बाकी होप करते हैं कि वधिया ही होगा बाकी मैं अपना बेस्ट दे के आना आ तो बाकी रब आस रहे आ जय माता दी मैनू नहीं पता कि मेरा प्राइज़ आना कि नहीं आना जे ना भी आया तो भी ठीक है तो फिर मैं होर मेहनत करूँगी अपन गलतियाँ जो सुधारूँगी तो बाकी यही है रिक्वेस्ट तुहाडे अगे कि कल का ब्लॉग पूरा देखियो तो काफ़ी वधिया होने वाला है एंड मैं तुहानू दोबारा दस रही हूँ कि मैं डिस्क्रिप्शन के अपनी इंस्टा आई डी का लिंक पाया हुआ है तुम जरूर जाके देखियो मैं अपनी न्यू रील पोस्ट की है वह भी जरूर देखियो एंड लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलियो फॉलो जरूर करो तो मिलेंगे कल के ब्लॉग से कल तक करते बाय बाय।